नमस्कार दोस्तों। आज मैं आप सभी के सामने फिर हाजिर हूँ। कोशिश होती है मेरी कि 11 बजे के आसपास मैं आपसे रूबरू हूँ। आपका कोई प्रश्न है तो उसका जवाब दूँ। थोड़ा बहुत जो मैं जानता हूँ वो आपके साथ शेयर करूँ। हमारा शरीर में 3 दोष होते हैं: वात, पित्त, कफ। वात मतलब वायु, पित्त मतलब एसिड, कफ मतलब रेशम। ये तीनों दोष जो होते हैं, वात, पित्त, कफ, इनके दोषों से ही हमारे शरीर में रोग के लक्षण उत्पन्न होते हैं। और उसके बाद रोग बड़ा हो जाता है, तकलीफ बड़ी हो जाती है। शुरू में शरीर हमारे को इंडिकेट करता है, बताता है, सूचित करता है कि शरीर में कहीं दिक्कत है, विजातीय द्रव्य इकट्ठा हो गया है, बीमारी की शुरुआत हो चुकी है। शरीर हमारा हमारे को समय पर सूचित कर देता है। तो हमारा कर्तव्य है कि शरीर हमारा जैसे ही हमारे को सूचित करता है कि शरीर में कहीं कुछ आपत्तिजनक है, कुछ जो शरीर में नहीं होना चाहिए वो शरीर में है या हो रहा है या हो सकता है, तो हमारे को जो भी सावधानियां हैं, जो भी हमने अपने शरीर को ठीक करने के लिए शरीर में हम जो लक्षण उत्पन्न हुआ है वो रोग का रूप ना ले ले, उसके लिए यथासंभव जो भी हमारे को करना है उसकी तरफ हमारे को ध्यान देना चाहिए। शरीर हमारा इंडिकेट पहले ही कर देता है, बता देता है। एक उम्र होती है, 30-35 वर्ष तक शरीर इतना मजबूत होता है कि शरीर में कोई भी दिक्कत हो तो शरीर उस चीज को झेल जाता है और हमारे को पता नहीं लगता। ऐसा नहीं है कि शरीर में विजातीय द्रव्य नहीं आते, शरीर में रोग प्रविष्ट नहीं होता, शरीर में रोग का कारण प्रविष्ट नहीं होता, सब कुछ होता है। लेकिन शरीर इतना मजबूत होता है कि 35 वर्ष की आयु तक मनुष्य को ये नहीं पता लगता कि शरीर में कुछ घटित हो रहा है, कुछ शुरुआत हो रही है, कुछ लक्षण है या बीमारी की शुरुआत हो रही है। 35 वर्ष तक शरीर की मजबूती की वजह से ये बातें पता नहीं चलती। लेकिन अमूमन 35 वर्ष के बाद शरीर बताता है, शरीर के लक्षण बताते हैं कि अब हम अपना खान पान, अपनी दिनचर्या ठीक कर लेनी चाहिए। शरीर के अनुसार हमें भोजन करना चाहिए, शरीर के हिसाब से हमें व्यायाम एक्सरसाइज करनी चाहिए, शरीर के हिसाब से हमारे को अपना प्राकृतिक जीवन शैली अपनानी चाहिए। शरीर हमारे को इंडिकेट करता है। कोई भी लक्षण जब शरीर में पैदा होता है, जब भी कोई शुरुआत होती है रोग की, तो शरीर हमारे को बताता है। लेकिन हम अनसुनी करते हैं, जबकि शुरू में ही हमारे को शरीर जो इंडिकेट कर रहा है, शरीर जो हमें बता रहा है, हमें समझना चाहिए, उसके इशारों को समझना चाहिए। शरीर जो भी हमारे को बता रहा है कि शारीरिक अवस्था अंदर ठीक नहीं है, तो हमारे को फौरन ध्यान देना चाहिए उन लक्षणों पर। शरीर जो हमारे को इंडिकेट कर रहा है उसको ध्यान में रख के हमारे को जो भी सावधानियां बरतनी शुरू कर देनी चाहिए, उनकी तरफ हमारे को ध्यान देना चाहिए।
मनुष्य अपना डॉक्टर हो सकता है। सबसे बेहतरीन डॉक्टर हम अपने शरीर के स्वयं हो सकते हैं, क्योंकि हम अपने शरीर को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। हमारे शरीर को कौन सी चीज रिएक्ट करती है, हमारा शरीर किस चीज को जितना कितना झेलने की क्षमता रखता है, हमारी आदतें कैसी हैं, हमारा भोजन कैसा है, हमारा पर्यावरण कैसा है, हम किस क्षेत्र से आते हैं, हमारा काम किस तरह का है, हमारे विचार किस तरह के, हमारी बैकग्राउंड किस तरह की, हमारे संस्कार किस तरह के हैं, हमारा सोचने का तरीका कैसा है, हम व्यायाम कितना करते हैं, हमारा शरीर कितना मजबूत है, हमारा शरीर कितना कमजोर है, हमारे शरीर की कमजोरियां क्या हैं, हमारे मन की कमजोरियां क्या हैं, हमारे विचारों की कमजोरियां क्या हैं। हम अपने शरीर के बारे में, अपने मन के बारे में, अपने आत्मा के बारे में सबसे ज्यादा बेहतर रूप से जानते हैं। इसलिए हम अपने शरीर के सबसे बेहतरीन चिकित्सक हो सकते हैं। कई वर्षों की लक्षण, कई वर्षों के बीमारियां, कई सालों की दिक्कतें, आप किसी भी बेहतरीन से बेहतरीन डॉक्टर के पास चले जाइए और उसको 2-3 घंटे भी उसके पास आप सिटिंग दें, तो 2-3 घंटे में भी आप अपने बारे में उसको ठीक से ना तो बता पाएंगे और ना डॉक्टर वो आपके बारे में ठीक से समझ सकेगा, और समझ नहीं सकेगा तो डायग्नोज भी आपको ठीक से नहीं कर सकेगा। आप अपने शरीर को, अपने बारे में सबसे ज्यादा अच्छी तरह से पहचानते हैं, जानते हैं, तो सबसे बेहतरीन डॉक्टर आप अपने खुद ही हो सकते हैं। तो कोशिश यही होनी चाहिए सभी की, क्योंकि हम अपने शरीर को के बारे में जानते हैं, शरीर की कमजोरी के बारे में जानते हैं, शरीर की क्षमता के बारे में जानते हैं, कौन सी चीज हमें अच्छी लगती है, कौन सी हमें अच्छी नहीं लगती है, कौन से हमारे शरीर की कमजोरी है, कौन से हमारे आहार विहार विचार की कमजोरी है, कौन सी चीजें हम चाहते हुए भी करते नहीं है। हमें पता है कि हमारे शरीर के लिए अच्छा है, हमारे विचारों के लिए अच्छा है, हमारे मन के लिए अच्छा है, हमारी शारीरिक दिनचर्या के लिए अच्छा है, हमारी सेहत के लिए अच्छा है। हमें सब कुछ पता होने के बावजूद भी हम कई चीजों को कई बार जान के नहीं करते हैं, कई बार कर नहीं पाते हैं, कभी समय अभाव की वजह से नहीं कर पाते हैं, कभी अपने जॉब की वजह से नहीं कर पाते हैं, कभी अपने हालात की वजह से नहीं कर पाते हैं, कभी हम अपने आलस्य की वजह से नहीं कर पाते हैं। कुछ चीजें ऐसी हैं कि हर कोई करना चाहता है, लेकिन वो सोचता है लोग क्या कहेंगे। देखिए, लोग तो तब भी कहेंगे जब आप कुछ नहीं करेंगे, तो करना बेहतर है जो आपके शरीर के लिए अच्छा है, सेहत के लिए अच्छा है, आपकी दिनचर्या के लिए अच्छा है, आपको निरोगी रख सकता है। अगर उसके लिए कुछ आपको आप जो भी कर रहे हैं अपने लिए कर रहे हैं, हो सकता है जो लोग हालांकि किसी के पास समय नहीं है कहने के लिए कि लोग क्या कहेंगे, कोई नहीं कहता है। ये हमारे को ही लगता है कि लोग क्या कहेंगे, कि भाई ये सुबह सुबह उठ रहा है, सुबह सुबह दौड़ रहा है, सुबह सुबह व्यायाम कर रहा है, सुबह सुबह योग कर रहा है, पेड़ पौधे लगा रहा है, प्रकृति का शिक्षण कर रहा है, प्रकृति के नजदीक जा रहा है, ये क्या कर रहा है। कोई ये हमारा अपना ही सोचना होता है। जो भी देख रहा होता है वो हमारे को बल्कि अप्रिशिएट कर रहा होता है, और हो सकता है कि जो हमारे को देख रहा है वो हम जो कर रहे हैं हमारे को देखकर हमारे से वो कुछ सीखे। कई बार ऐसा होता है कि जब हम कुछ कर रहे होते हैं बिना इसकी परवाह किए कि लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे, हम अपने लिए कर रहे हैं, अपने शरीर के लिए कर रहे हैं, लोकता प्राप्त करने के लिए कर रहे हैं, रोगों को भगाने के लिए कर रहे हैं,
अपनी दिनचर्या अच्छी करने के लिए कर रहे हैं। हमारे आने वाली पीढ़ियां उन चीजों को समझें, अपनाएं, उसके लिए कर रहे हैं। तो हम जो भी अच्छा कार्य कर रहे हैं, तो अच्छा कार्य करते समय तो हमारे को ये बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए कौन क्या कहेगा, क्या सोचेगा। हो सकता है कि जो देख रहा हो वो आपके जो अच्छे काम आप कर रहे हैं, अपनी सेहत के लिए कर रहे हैं, जीवन शैली के लिए कर रहे हैं, हो सकता है आप सीख ले और आपसे को देखकर वो भी उस चीज को अपना ले और उस चीज का फायदा उसको भी मिल जाए। जो भी अच्छा काम है वो बढ़ चढ़कर आपको करना चाहिए, बिना ये सोचे, बिना आलस के, बिना आनाकानी किए, बिना बहाने बनाए। जो भी अच्छा कार्य है वो जरूर करना चाहिए। ये मत सोचिए ठंड है, गर्मी है, करूं ना करूं, समय है नहीं है, लोग क्या सोचेंगे नहीं सोचेंगे, मैं बुजुर्ग हूं, ये काम योग एक्सरसाइज वगैरह करता हुआ अच्छा लगूंगा नहीं लगूंगा, बच्चों की तरह उछल कूद करता हुआ अच्छा लगूंगा नहीं लगूंगा, आज कर लूंगा, कल कर लूंगा, परसों कर लूंगा, जिंदगी पड़ी है, समय पड़ा है। कल कर लूंगा, ये नहीं होना चाहिए। कल करे सो आज, कल आज करे सो कब, पल में पड़ ले होएगी बहुरी करेगो कब। जो करना है वो अभी करना है, कल कभी नहीं आएगा। आप कोई भी इस चीज को सुनिश्चित नहीं कर सकता, इस बात की गारंटी नहीं दे सकता कि अगला पल भी आएगा कि नहीं आएगा। कल तो बहुत दूर की चीज। जो भी करना है अभी करना है, इसी पल करना है। कल कभी नहीं आएगा, कल कभी आया भी नहीं। और समय की मांग है, सभी को सेहतमंद होना चाहिए, सभी को निरोगी होना चाहिए। हम पॉल्यूशन नहीं घटा सकते, पॉपुलेशन नहीं घटा सकते, विश्व की जितनी भी दिक्कतें हैं वो हम दूर नहीं कर सकते, मिसाइलें बनाने से नहीं रोक सकते, मिट्टी पानी सब तत्व सब जहरीले हो गए हैं। इन सब को दूर करने का या इन पर रोक लगाने का हमारे पास कोई पावर नहीं है। लेकिन एक काम हम जरूर कर सकते हैं कि ये सब जो कुछ भी हो रहा है इसके बीच हम अपने शरीर को इतना मजबूत कर लें कि जो कुछ भी हो रहा है, चाहे वो पॉल्यूशन है, चाहे वो गंदगी है, उस चीज का असर हमारे शरीर पर कम से कम हो या बिल्कुल ना हो। जो कार्य हम कर सकते हैं वो हमें जरूर करना चाहिए। कोई नहीं करेगा, हमारे लिए कोई कुछ नहीं करेगा। जो भी करना है वो हमने ही करना है। अगर कोई दिक्कत होती है, अगर मेरे को पेट में दर्द होता है तो वो पेट का दर्द मुझे ही सहना होगा। मेरी पत्नी नहीं सहेगी, मेरे बच्चे नहीं सहेंगे, मेरे रिश्तेदार नहीं सहेंगे, मेरे मित्र नहीं सहेंगे, मेरे पड़ोसी नहीं सहेंगे, राज्य सरकार, केंद्रीय सरकार, मंत्री संतरी, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, कोई भी मेरा दर्द नहीं करेगा। वो दर्द मुझे खुद ही सहन करना होगा। जब तकलीफ और दर्द मुझे खुद ही सहन करना है तो वो दर्द ना हो, रोग ना हो, तकलीफ ना हो, उसका उपाय भी मुझे ही सोचना होगा। अगर हम सोचें कि ये पॉल्यूशन क्यों नहीं खत्म होता है, गंदगी क्यों नहीं खत्म होती है, कीटाणु क्यों नहीं खत्म होते हैं, रोग क्यों नहीं खत्म होते हैं, इन सबको सोचने के बजाय हमें ये सोचना चाहिए कि जो भी कष्ट होगा मुझे भोगना पड़ेगा, तो इसलिए मुझे कष्ट ना हो, उसके लिए मुझे क्या करना है वो मुझे करना चाहिए और मैं करूंगा। मैं खुद भी करूंगा और मैक्सिमम लोगों को बताऊंगा। जो उस चीज को फॉलो करना चाहेगा करेगा, नहीं करना चाहेगा हो सकता है कुछ समय बात करे।
और नहीं करेगा तो वो कुछ समय बाद औरों को बताएगा कि भाई जो मैंने गलती की है आप लोग ना करें, आप लोग फॉलो करें। मैंने समय रहते किसी की राय नहीं मानी, कोई मुझे बता रहा था कि निरोगी रहा जा सकता है, सेहतमंद रहा जा सकता है, रोग मुक्त रहा जा सकता है, मैंने समय रहते उसकी बात नहीं सुनी, वो काम नहीं किया। हर कोई चाहता है स्वस्थ रहे। और सबसे बड़ी बात है कि हमारे जो बच्चे हैं, हमारी जो आने वाली पीढ़ियां हैं, वो अगर अभी से ही छोटी उम्र में ही बीमार होंगी और छोटे उम्र से ही तकलीफें हो जाएंगी और वो कष्ट सहना शुरू कर देंगे, तो सबसे ज्यादा तकलीफ भी हम लोगों को ही होगी। आज की बातचीत का सारा लब्बो लुआब यही है कि सबसे बेहतरीन डॉक्टर हम अपने खुद ही हो सकते हैं। आपने अपना डॉक्टर बनना है, अपने बारे में समझना है, अपने शरीर के बारे में समझना है, अपने शरीर को ठीक रखना है, अपने स्वजन, अपने प्रिय मत, अपने परिवार को स्वस्थ रखना है, तो योग प्राकृतिक चिकित्सा की शरण में आइए। योग प्राकृतिक चिकित्सा को सीखिए, योग प्राकृतिक चिकित्सा का सहारा लीजिए, योग प्राकृतिक चिकित्सा द्वारा निरोग होने की कला सीखिए और लोगों को सिखाइए। कपिल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी योगिक साइंसेस 1972 से समाज की सेवा कर रहा है। योग प्राकृतिक चिकित्सा के क्षेत्र में हम प्रयासरत हैं, हजारों लोगों को स्वस्थ कर चुके हैं, कई हो चुके हैं जिनका कहीं भी नहीं है, योग नेचुरोपैथी में ही है। और योग नेचुरोपैथी में लोग जब आते हैं, ठीक होते हैं, तो वो कहते हैं कि योग प्राकृतिक चिकित्सा में ही सबसे पहले आ जाना चाहिए। योग प्राकृतिक चिकित्सा की शरण में लोग सबसे बाद में आते हैं, जबकि सबसे पहले आ जाना चाहिए। सबसे बाद में आने के बाद भी मिरेकल होते हैं और लोग ठीक होते हैं। तो अगर शुरू में ही आ जाए, क्योंकि योग प्राकृतिक चिकित्सा प्रिवेंटिव मेथड है, बेस्ट प्रिवेंटिव मेथड है और बेस्ट क्यूरेटिव मेथड भी। योग प्राकृतिक चिकित्सा ये भी सिखाता है कि हम निरोगी रहें, स्वस्थ कैसे रहें, हमारे को रोग हो ही ना, ये तो सिखाता ही है। और अगर रोगी हो जाएं तो उसको प्राकृतिक ढंग से कैसे दूर करना है, ये भी योग और प्राकृतिक चिकित्सा ही समझाता है। योग प्राकृतिक चिकित्सा ही सबसे सेफेस्ट, सबसे चीपेस्ट, सबसे अच्छी प्राकृतिक चिकित्सा हो सकती है स्वस्थ होने की, और अगर अस्वस्थ हो गए हैं तो निरोगी होने की। रोग ना हो इसके लिए भी योग प्राकृतिक चिकित्सा सबसे महत्वपूर्ण है, और अगर रोग हो जाए तो प्राकृतिक रूप से शरीर को दोबारा से कैसे निरोग किया जाए, इसके लिए भी योग और प्राकृतिक चिकित्सा सर्वोत्तम है। सिर्फ मेरी बातों से आप प्रभावित ना हो, आए, योग प्राकृतिक चिकित्सा को देखें, नजदीक से पहचानें, अपनाएं, ताकि आपका जो विश्वास है वो दृढ़ हो और आप इस बात को माने कि योग प्राकृतिक चिकित्सा से ज्यादा उत्तम तरीका कोई नहीं। प्रिवेंटिव मेथड भी सबसे अच्छा योग प्राकृतिक चिकित्सा है और क्यूरेटिव मेथड भी योग और प्राकृतिक चिकित्सा। आप देख ही रहे हैं मेडिकल साइंस, होना तो ये चाहिए था कि मेडिकल साइंस इतना तरक्की कर गया है तो इस पृथ्वी के ऊपर, इस प्लेनेट के ऊपर एक भी रोगी नहीं बचा होना चाहिए था। कोई भी, सारे रोग समाप्त हो जाने चाहिए थे। जितना मेडिकल साइंस क्लेम करता है
कि हमने इतनी प्रगति कर ली है, लेकिन उस प्रगति का कोई फायदा नहीं दिख रहा। इतनी प्रगति के बाद तो रोग सारे समाप्त हो जाने चाहिए थे और इस पृथ्वी पर कोई भी रोगी व्यक्ति नहीं होना चाहिए था, लेकिन उससे उल्टा देखने को मिल रहा। मेडिकल साइंस की वजह से मुझे तो लगता है कि आज की तारीख में कोई बचा ही नहीं है जो रोगी नहीं है, क्योंकि उनका तरीका ठीक नहीं है, प्राकृतिक नहीं। स्वस्थ रहने का तरीका, निरोगी होने का तरीका, चिकित्सा करने का तरीका प्राकृतिक ही हो सकता है, प्राकृतिक तरीके से ही हो सकता है। और जब तक योग प्राकृतिक चिकित्सा को लोग नहीं अपनाएंगे, मानवता नहीं अपनाएगी, तब तक स्वस्थ सभी नहीं हो पाएंगे। मेरा ये 37 वर्षों का अनुभव है एज ए चिकित्सक। मैं आप सभी से गुजारिश करता हूं कि आप योग प्राकृतिक चिकित्सा को पहचानिए, देखिए, समझिए। और मुझे पूरा विश्वास है कि आप एक बार इस चिकित्सा की शरण में आएंगे, इसको देखेंगे, समझेंगे, तो आप आने वाले समय को, आने वाले बच्चों को, आने वाली पीढ़ियों को स्वस्थ रख सकेंगे और बहुत बड़ा आप अपना योगदान दे पाएंगे। धन्यवाद।